Good afternoon, friends. My colleague Shri Ganesh Kumarji, Honorable Election Commissioner on my right, and Shri Sukhvir Singhji Sandhu on my left, senior officials on the dais, all the friends from media, and all others who are connected to us through social media. A very warm welcome to all of you. इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप सबका स्वागत है. लास्ट वी हैड मेट वॉज ऑन 16th of March एंड नाउ दैट वॉज बिगनिंग ऑफ द पोल एंड नाउ इट्स टुमारो इज द काउंटिंग सो क्लोज ऑफ द पोल. सो ऑन ए लाइटर वेन ऑन सोशल मीडिया नाउ यू विल सी वेरियस मीम्स विद द टैग लाइन्स दैट परहैप्स लापता जेंटलमैन आर बैक. सो वी वर नेवर आउट, वी वर ऑलवेज हियर. We chose to interact with you through our press notes. This was first time that we have issued close to 100 press notes, which has never been done ever. Advisories and all put together, it's total 100. So we have been interacting from behind the scene. So today we thought we'll come and talk to you about this incredible story of the general elections, and we'll also try and answer whatever had happened during these seven phases, both positive and negative. So let's just go through this incredible journey of the seven phases. How do we go about it? Is that what has been the magnitude, what has been the effort of all of us together? Char M's ki humne baat ki thi jab hum shuru kiye the election. मसल, मीडिया, मिस इन्फॉर्मेशन. तो उन चार एम में एमसीसी, उनमें क्या हुआ, कैसा रहा, आपको रिपोर्ट करेंगे. और काउंटिंग के बारे में जितनी बातें, उसकी प्रिपेयर्डनेस क्या है, उसके बारे में भी बात करेंगे. तो फ्रेंड्स, इट्स ए मिरेकल व्हाट हैड हैपेंड. वील ट्राई एंड टॉक अबाउट इट मोर, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव बीन राइटिंग अबाउट इट. ऑल ऑफ यू हैव विजिटेड द ग्राउंड ऑल्सो, सीन द पोलिंग स्टेशन फॉर योर सेल्फ, and have been part of us. We have walked together whatever had happened in these last 3 months. Let's see what had happened. So the first major story, we have created a world record of 642 million proud Indian voters. This is a historic moment for all of us, for the nation as a whole. 642 ever anywhere in the world in any of the electoral exercise, that's what is the number of voters. And this is, just to give you some small statistics, this is 1.5 times of the voters of all G7 countries, US, UK, France, Germany, Italy, Japan, Canada, all put together. We are comparing voters, not electors. And it is 2.5 times of the voters of 27 countries in the EU. That has been the incredible power of the voters of India. Let's see what happened next. There are 312 million proud women voters. This is also the highest ever in the world. It is larger than the 2019 elections, both the total and the women voters. So this we feel is the moment that we must cherish, we must celebrate, and we want to give them a standing ovation to all our voters by this. I would ask all of you to join and end. These are your all our voters. So we thank you all. We salute all our voters, all our women voters who have really come and voted in this election, including all of you. You have also voted. I know many of you. I personally know the experiences which you have had on the polling station. Let's see what happened next. 85 plus in PWD voters. We again salute them. It has also not happened ever. Unke ghar aur aapke bhi ghar mein kahin na kahin aas paas mein kisi na kisi buzurg ne vote diya hoga, jiski wajah se वो भी हमारे इसमें पार्टिसिपेट कर पाए. सो दीज आर द इनक्रेडिबल स्टोरीज ऑन द पॉजिटिव नोट विच वी वॉन्ट टू टेल यू. और जहां वुमेन का प्रश्न आया, मैंने पूछे वोटर्स दिखाए थे,
हमने पूरे चुनाव में ये कोशिश की कि वुमेन डिग्निटी पे कोई भी वर्ड किसी के मुंह से पॉलिटिकल पर्सन के ना निकलने पाए। अगर निकल भी गया तो उसको हम इतनी स्ट्रांग नैरेटिव और इतना स्ट्रांग वर्डेड एडवाइजरी दी है, वी फील दैट इन टाइम्स टू कम द पॉलिटिकल पार्टीज वुड ऑल्सो लर्न, द कैंडिडेट्स वुड ऑल्सो लर्न टू नॉट अटर ए अनडिग्निफाइड वर्ड अगेंस्ट द वुमेन ऑफ आर नेशन। This is what we have attempted to settle by giving advisories, and we hope that this is not only during elections and political parties, but the discourse against women would be generally respected and would be in a different tenor. Friends, home voting में जिन लोगों ने हमारे साथ वोट दिया, ये हमारे लोकतंत्र के गणनायक हैं। आजादी से पहले का भारत इन्होंने देखा है, और पिछले 70 सालों में इन्होंने देश की एक एक चीज में, तरक्की में और कार्य में भाग लिया है। इनको भी हम दिल से नमन करते हैं कि इतने दिल से इन्होंने हमारे इलेक्शंस में भाग लिया। और हमारा तजुर्बा ये कहता है कि जब हमने सबके घर में पर्ची बांटी कि आपको 12D भरना है, लेकिन मेजॉरिटी ने हमसे ये कहा कि हम बूथ पर आना चाहते हैं। वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट, वी हैव बीन गोइंग टू द बूथ, वी वॉन्ट टू गो टू द बूथ, एंड दैट्स द स्पिरिट। और हम समझते हैं कि इससे आने वाले समय में यूथ भी इससे प्रेरणा लेंगे। सो जस्ट टू क्विकली शो यू हाउ मच ऑफ द वर्क वॉज इन्वॉल्व इन दिस, जस्ट सी, वी हैव टोल्ड यू अबाउट 1.5 करोड़ पोलिंग एंड सिक्योरिटी पर्सनल्स, बट देवर अराउंड 68,000 मॉनिटरिंग टीम्स। वो क्या कर रही थी ये भी मैं आगे बताऊंगा आपको। तो ये साइलेंट स्टोरी है जो बैकग्राउंड में चल रही थी, और 2-3 महीने के नैरेटिव में ये कहीं आती ही नहीं है, खो जाती है। कहां खो जाती है? 135 स्पेशल ट्रेन्स चल रही थी जो फोर्सेस को इधर से उधर लेके जा रही थी, 4 लाख से ऊपर व्हीकल, 1692 से ऊपर की सॉर्टीज जो पोलिंग पार्टीज को अंदर में जंगल में पहाड़ पे लेके जा रही थी, अनसंग हीरोज ऑफ आर इलेक्शंस। एंड इट्स ए मैटर ऑफ सीरियस रिसर्च एंड स्टडी कि ये लोग 1.5 करोड़ 50-60 लाख लोग जो बिल्कुल पोलिंग कराते हैं, ये अलग अलग डिपार्टमेंट से आते हैं, आपस में मिल जाते हैं और एक दिन पहले मिलते हैं और अचानक से एक जैसा 10-10.5 लाख बूथ पे एक इलेक्शन रिजल्ट, इलेक्शन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। हम लोग आपस में अगर 5 लोग किसी डिफरेंट ऑफिस से आके मिलके बैठे हैं तो कितनी भी ट्रेनिंग कर लें तो आप समझ सकते हैं कि कितनी देर लगाएंगे एक काम को करने में। और ये पोलिंग स्टेशन पे जाके और किस तरह से जाते हैं ये हम बताएंगे। तो इनको अभी हम सम्मान करना चाहते हैं बहुत अधिक। आप कोई कंट्री का कोना नहीं है, कीचड़ में जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, पूरा बोझ लेके चढ़ते हैं, महिलाएं बच्चों को गोद में उठा के लेके आती हैं, ये मैं दिखाऊंगा। और जब नेगेटिव नैरेटिव्स बनते हैं, जब इनके ऊपर में आरोप लगते हैं, तो सोच के देखिए कि इनके दिल को कितनी कठिनाई होती होगी। तारीफ तो अलग बात है, लेकिन हम इनकी तारीफ करना चाहते हैं, इनको ग्रेटिट्यूड देना चाहते हैं। नेक्स्ट। और इनके ऊपर में मैंने कुछ लिखा है, वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? लोकतंत्र में जीत हार जरूरी है, मगर तुम्हारी बात कौन करता है? अभिनंदन हम करते हैं उन सभी का जिन्होंने भीषण गर्मी में, कहीं तूफान में, कहीं पहाड़ पर या किसी नाव में फर्ज अपना निभाया बगैर डिगमगाए, ताकि राष्ट्र का लोकतंत्र रहे मजबूत और तिरंगा लहराए। आप सबको हम सबकी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन, ग्रेटिट्यूड्स। नेक्स्ट। फ्रेंड्स, नाउ व्हाट हैड हैपेंड व्हिच वी प्रॉमिस्ड ड्यूरिंग द 16th of March, दिस टाइम वी हैवंट हैड मैनी री पोल्स। दिस इज एन इनक्रेडिबल स्टोरी अगेन ऑफ द मेडिकुलस वर्क ऑफ द पर्सनल, all those who are involved in the election. As against 540, there were only 39 repolls, and of these 39 also, 25 are only in Arunachal and Manipur because of the far-flung distances. So, 39 minus 25, just 14 repolls in rest of the countries, and in which 27 states have had no repolls. It has never happened like this. Next. This is another success story which all of you are aware. आप सब पिक्चर्स देख चुके हैं,
58.58% ओवरऑल टर्नआउट एंड इन वैली 51.5. हमने जो आंखों में चमक है, जो भविष्य को लेकर चमक है, जो डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन को लेकर चमक थी, जो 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 क्राउड थी, जो भीड़ थी, उसमें हमने उसको देखा है. एंड व्हाट हैज नॉट गॉन इन टू इट. जब हम चुनाव कराने के लिए गए थे मार्च 12-13 में, तो प्रश्न पूछे जा रहे थे हमसे. हर समय प्रश्नों का जवाब देना पड़ता है कि आप साथ साथ क्यों नहीं करा रहे हैं, वो कब कराएंगे. उस समय जवाब दिया था हमने कि कराएंगे, सही समय पे कराएंगे, जरूर कराएंगे और अब कराएंगे. अब इस फाउंडेशन पर बिल्ट करेंगे. वी अंडरस्टैंड दैट पीपल आर रेडी टू डेमोक्रेटिकली डिसाइड देयर फ्यूचर एंड वी सैल्यूट ऑल ऑफ देम. वी चेंज द पॉलिसी फॉर कश्मीरी माइग्रेंट्स सो दैट दे कैन ऑल्सो वोट एंड देयर वोटिंग वॉज ऑल्सो रिकॉर्ड. वी एबॉलिश्ड फॉर्म एम विच वॉज कंबरसम. वी ऑल्सो एबॉलिश्ड फॉर दोज हु आर स्टेइंग आउटसाइड द स्टेट द प्रोसेस ऑफ गजेटेड ऑफिसर्स अटेस्टेशन एंड अलाउड सेल्फ अटेस्टेशन. जितना ईजी कर सकते थे उतना किया. और 26 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बना के उनको भी वोट करना सिखाया. सी नेक्स्ट वॉट इज हैपनिंग. दीज आर दी रियल सक्सेस स्टोरीज ऑफ द कंट्री. मणिपुर हमने 94 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बनाए 10 डिस्ट्रिक्ट में. एंड डिस्पाइट द फॉल्ट लाइन्स विच एग्जिस्ट इन दैट स्टेट, हमारे साथ आके 71.96% इनर मणिपुर एंड 51.72% आउटर मणिपुर में इन पोलिंग स्टेशन में वोटिंग हुई. पीपल आर ईगर एंड नो मेजर इंसिडेंट ऑफ वायलेंस. दिस इज वॉट इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इलेक्शन प्रोसेस विच इज हैपेंड. लेट्स सी द इंक्लूसिविटी पार्ट. चूंकि अक्सर शहरों की चमक धमक में ध्यान में नहीं आता, पर्सन्स विद पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स एसटीज पार्टिसिपेटेड इन लार्ज नंबर. वी सॉ दी फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी रियली हैपनिंग इन दोज प्लेसेस. द शैंपेन्स व्हाट वोटेड फॉर द फर्स्ट टाइम. हमने पिक्चर्स दी हैं सबके लिए. हमारी वेबसाइट पे बहुत हाई रिजोल्यूशन फोटोज हैं. कभी कभी उनको देखिए, इस्तेमाल करिए, यू वुड रियली लव इट. कुछ विलेजेस और हेलमेट्स एलडब्ल्यू एरियाज में ऐसे थे जहां पहली बार वोटिंग हुई. इफ आई कैन नेम देम, 126 विलेजेस एंड 199 हेमलेट्स विद 100 पोलिंग स्टेशन इन सरगुजा विद पहाड़ी कोरबाज एज द पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप वोटेड ओवरवेलमिंगली मोर देन 88%. दिस इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इंडियन इलेक्शंस. एवरी कॉर्नर, एवरी प्लेस, एवरी irrespective of the strata, everybody participated, voted. This is what it is. Senior citizens, PWGs, transgenders, everyone. Friends, I will also very quickly show you how much of the effort we made this time, and also want to thank all of those who worked with us pro bono. Large number of agencies worked with us pro bono. We didn't spend money on them, and they were so forthcoming in this. आगे बढ़ के हमसे कह के हिस्सा ले रहे थे. देखिए एक झलक देखिए. कोई भी मेजर ब्रांड और कोई भी स्टार्टअप ऐसा नहीं बचा जिसने हमसे आके ना पूछा हो, खुद से ना सपोर्ट किया हो. हमें थोड़ा सा उनको एक रेस्पेक्ट देनी थी बस, जो हमने मीटिंग करके दी. एंड एवरीवन पार्टिसिपेटेड. आईपीएल मैचेस, भारत रत्न मिस्टर सचिन तेंदुलकर, 16,000 पेट्रोल पंप्स ऑफ द कंट्री, एयरलाइंस, इंडियन पोस्ट, इंडियन रेलवेज, आपने सबने देखा होगा. किसी भी पेट्रोल पंप पे जाइए, अभी भी सब पे आपको भरा मिले, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट, ऑल प्रो बोनो. एंड वी थैंक ऑल ऑफ देम. ऑल दी दीज आर जस्ट द पिक्चर्स ऑफ दोस काइंड ऑफ थिंग्स. द एंटायर ट्रेन बींग पोस्टेड, द सेलिब्रिटीज, हु इज नॉट द सेलिब्रिटी हु हैज नॉट वर्क विद अस दिस टाइम प्रो बोनो. वी थैंक ऑल ऑफ देम. And this shows the layering of the democracy. This shows the strength of the democracy that people want to participate. ये negative माहौल उन्हें खराब करते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे. Next, this time largest international electors visitors program happened. 23 countries, 75 international elector visitors. और हमने कहा कि आप 6 states में जाइए और जाके booths पे जाइए, देखिए. एंड हमने शेयर किया है उनके एक्सपीरियंसेस, हमारे प्रेस नोट में है. आप देखिए कितनी उनको सीखने की, कितनी उनको हमारी चीज़ों से शेयर करने की, और हमारे प्रोसेस को देख के
मैं देवर अमेज्ड, कभी देखा नहीं है इस तरीके से इतनी क्राउड, इतनी एक साथ एक लाइन में हर वर्ग हर तरीके के लोग खड़े हुए हैं कंधे से कंधा मिला के, देखा नहीं था। दे वर एक्सट्रीमली हैप्पी। नाउ दिस इज द टाइम टू शो यू व्हाट वी डिड इन द फोर एम्स। लेट अस सी द फर्स्ट मसल। फ्रेंड्स, दिस इज वन ऑफ द जनरल इलेक्शंस वेयर वी हैवंट सीन वायलेंस। आपको याद होगा किस तरीके की वायलेंस हम देखते थे, जे एंड के, एलडब्ल्यू एरियाज ऑफ झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मणिपुर, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल। ये इट्स नॉट ए इजी जॉब टू डू इट, इट रिक्वायर्स टू ईयर्स ऑफ ए स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन। एंड आज आपके सामने में रिपोर्ट करने का ये भी पर्पज था कि इन सब ये सारा का सारा एफर्ट कहीं खो ना जाए, आपको एक बार दिखाएं तो कि क्या हुआ है। एब्सोल्युटली दिस टाइम अगर आप राइट साइड में देखते तो सारे टीवी भरे हुए होते थे कि वायलेंस वायलेंस वायलेंस। एक छोटी सी वायलेंस होती थी, पूरे दिन ट्रिकर चलता था, कोई ट्रिकर नहीं चला इस बार। एंड द एनवायरमेंट एट द पोलिंग स्टेशंस वाज रियली फेस्टिव डिस्पाइट द हीट, व्हिच आल्सो वी विल टॉक अबाउट नेक्स्ट। फिर कर्विंग मनी पावर, ये अनादर एग्जाम्पल ऑफ ए कंसर्टेड वर्क, सिंसियरिटी। आपको याद होगा किस तरीके से पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन, फ्री बीज का डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग देखा करते थे, मेरे ख्याल से जरूर याद होगा। लिकर, साड़ी, धोती, क्या क्या नहीं बटता था। कहीं से मुझे बताइए इस तरीके की बटने की कोई मेजर घटनाएं आपको दिमाग में आई हो। सदर्न स्टेट्स में किस तरीके से पैसा बटता था, एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाई इलेक्शन में क्या क्या फिगर्स कोट होती थी, 10,000 crores, एंड वी वॉन्ट टू थैंक एवरीबडी। दिस इज ऑल बिकॉज अगेन ऑफ टू टू एंड हाफ ईयर्स कॉन्स्टेंट वर्क। एंड ये अकेला नहीं है, इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, इससे पहले जो 11-12 इलेक्शंस हुए हैं स्टेट असेंबलीज के, उनको सबको मिलाइए तो वहां भी 3,500 crore का खर्च है। क्यों? सिंसियरिटी एंड द स्टेट मैसेज दैट हमें ये नहीं होने देना, मसल नहीं होने देनी है, मनी पावर नहीं होने देना। ये सब चीजें छुप जा रही हैं, किसी दूसरे फेक नैरेटिव में ये सब चीजें छुप जा रही हैं। कंट्री मस्ट नो दैट दिस इज व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द इंडियन डेमोक्रेसी। लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, पीबीटीजीज पार्टिसिपेट कर रही है, सीनियर सिटीजन्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जे एंड के, मणिपुर, एलडब्ल्यू एरियाज में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, गांव में, देहात में, शहरों से ज्यादा पार्टिसिपेशन हो रहा है, फेस्टिवल में हो रहा है, पैसे पकड़े जा रहे हैं, वो नहीं खिल जा रहा। देखिए ड्रग्स का क्या हुआ, 4,391 अमाउंट्स ऑफ ड्रग्स विच हैज बीन काइंड ऑफ सीज्ड, समाज को खराब कर रही हैं। और कॉन्टिन्यूस हमने पहली बार भी दिखाया था पिछले 11 इलेक्शंस में भी, वो भी फिगर्स आपके पास है, हमारे प्रेस नोट भी हमारी वेबसाइट पे है। दिस इज अगेन ए ट्रेमेंडस वर्क डन बाई दी एनफोर्समेंट एजेंसीज, हुम ऑल ऑफ हुम वी हैव मैप्ड ऑन आर आईटी सिस्टम। देर इज ए मेथड इन विच वाई इट इज हैपनिंग, इट्स ए मॉनिटरिंग विच हैपन्स ऑटोमेटिकली ऑन दैट ESMS सिस्टम विच वी हैव क्रिएटेड। आई हैव टॉक टू यू, टोल्ड यू अबाउट दिस। एंड क्यों हो रहा था, मैसेजिंग भी इतनी स्ट्रांग थी, कभी कभी बीच में आप लोग चलाते थे कि किसी का हेलीकॉप्टर चेक कर लिया। कोई इस कंट्री में नहीं बचा ऐसा जिसका कि हेलीकॉप्टर चेक ना हुआ, द सेंट्रल मिनिस्टर्स और द पार्टी प्रेसिडेंट्स और द स्टेट चीफ मिनिस्टर्स। ये मैसेजिंग थी कि जो हमारी लोकल टीम्स हैं दे आर सो एम्पावर्ड, डरना नहीं है, आपको अपना काम करना है, और जब काम करना है तो 10,000 का रिजल्ट आएगा, ऑटोमेटिक आएगा, ढीला ढीला होगा तो रिजल्ट नहीं आएगा। इट्स नॉट ए जोक अगेन। एंड अभी नेक्स्ट एमसीसी वायलेशंस की बात करते हैं, इसके बारे में भी काफी बातें हुई। हमने पहली बार सुओ मोटो पब्लिश किया दो बार कि हमारी क्या, हमें पिटीशंस मिली एमसीसी की और क्या उसका हमने जवाब दिया। ओवर 90% ऑफ 495 मेजर कंप्लेंट्स विच वी रिसीव, वी हैव कन्वेड इट थ्रू द टू प्रेस नोट्स आल्सो टू एवरीबॉडी गिविंग डिटेल्स ऑफ व्हाट हैपेंड एंड सी जो हुआ और जो नहीं हुआ। मैं आपको वो दिखाने की कोशिश करता हूं जो नहीं हुआ एमसीसी में। जैसे मैं बोल रहा था ना, कहीं साड़ी बटी, ना कुकर बटा, ना सिलाई बटी, मशीन्स बटी, कैश का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ, वायरल फोटोज होती थी पहले, आप सब लोग
देखते थे वायरल फोटोज की, कोई दारू दे रहा है, मुर्गा दे रहा है, पार्टीज कर रहा है, टेंट्स लगे हुए हैं, कहीं देखने को मिली इस बार? नहीं मिली। कैश एम्बुलेंस में जा रहा है, ऑफिसर्स की गाड़ीज में जा रहा है, गाड़ियों में जा रहा है, कहीं नहीं देखने को मिला। हमने देखा ही नहीं वो, कि जो नहीं हुआ, जो एक दो चीज हुई उस पर हम लगे। कहीं बैनर्स देखिए कहीं हुए क्या, कहीं होर्डिंग्स हुई क्या, कहीं 10 बजे के बाद शोर हुआ क्या, रैलीज में डिस्टर्बेंस हुई क्या? नहीं हुई। इट वॉज सच ए पीसफुल, एंड वी थैंक एवरीबडी फॉर दिस। एंड देर वॉज अनदर पैराडाइम शिफ्ट दिस टाइम विच वी इंट्रोड्यूस्ड, विच अगेन वॉज नॉट नोन। पहले होता था MCC में सारे डेवलपमेंट वर्क्स बंद हो जाते थे, तो प्रिंसिपल क्या था, वॉट एवर कैन वेट शेल वेट, दिस वॉज द प्रिंसिपल, छोड़ दो, बंद कर दो। हमने क्या प्रिंसिपल इस बार अपनाया, 48 आवर्स में वॉट एवर कैन वर्क शेल वर्क। जितनी स्टेट गवर्नमेंट्स की प्रोजेक्ट्स की और अदरवाइज भी परमिशन हमसे मांगे गए, सबको हमने 48 आवर्स में दिया। ऑलमोस्ट 95-98% वी हैव क्लियर्ड बाई द रेस्ट्रिक्शन, कि डर इतना होना चाहिए बस कि उसका पॉलिटिकल फायदा ना लें, और किसी ने नहीं लिया, काम चलते रहे सारे के सारे। फ्रेंड्स, एक ऐसी टोन इस बार सेट की गई जिसमें मैं बहुत जल्दी से, वैसे तो सब हमारी उसमें है, ये आपको याद होगा, बिल्कुल शुरू होते ही जैसे इलेक्शन शुरू हुआ था, 6 चीफ मिनिस्टर्स ऑफिसेज से ऑफिसर्स को हटाया गया, गुजरात, यूपी, बिहार, झारखंड, हिमाचल, UK। दिस सेट ए नैरेटिव कि हम CM ऑफिसेज को भी और उन स्टेट्स विदाउट एनी बायस हम ये करने के लिए तैयार हैं कि वो DMs पर, SPs पर कहीं से कहीं तक कोई इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे। पॉलिटिकल लीडर्स के जितने रिलेटिव्स थे वो सब हटाए गए। विकसित भारत मैसेज को रोका गया। एनोनिमस होर्डिंग्स के बारे में बात हुई, हमने हटाई भी और पॉलिसी भी बनाई ऑल इंडिया, जो कि पहले से नहीं थी, कि किसी भी होर्डिंग में अगर नीचे नाम नहीं लिखा होगा, एनोनिमस ऑल ओवर द कंट्री नॉट अलाउड, एंड दिस इज बिकम ए परमानेंट थिंग नाउ, नॉट ओनली ड्यूरिंग इलेक्शंस, दिस इज बिकम ऑल्सो परहैप्स ऑलवेज। एथिकल यूज ऑफ सोशल मीडिया, इसकी गाइडलाइंस, दे विल ऑल्सो रिमेन विद एवरीबडी नाउ। गाइडलाइंस ऑन डाटा कलेक्शन, बेनिफिशियरीज को प्रोस्पेक्टिव तरीके से प्रो बोनो के नाम पे, आप हम जीतेंगे तो आपको ये देंगे, इसको रोका गया, कहीं नहीं हुआ उसके बाद, एक दो जगह के बाद। कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज, मिनिस्टर्स, यू नो हुम आई एम रेफरिंग, आई डोंट वॉन्ट टू नेम, एवरीबडी वॉज स्टॉप। टेक डाउन ऑफ कंट्रोवर्शियल ट्वीट्स, यू आर ऑल अवेयर ऑफ व्हाट हैपेंड। फ्रेंड्स, अगर इसकी लेयरिंग को मैं दिखाऊं आपको, जो कि टेक ने क्या किया, नेक्स्ट, 4.56 लाख वायलेशंस के केसेस हमें सी विजिल पर मिले, और ये कौन केसेस हैं? पोस्टर्स बैनर्स नहीं लगने चाहिए, कैंपेनिंग बैन पीरियड के बाद नहीं होनी चाहिए, कन्वॉय में परमिशन से अतिरिक्त गाड़ियां जा रही हैं, लाउडस्पीकर का यूज हो रहा है, फायर आर्म्स लेके कोई चल रहा है, कैश का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। दिस शोज द लेयरिंग ऑफ द डेमोक्रेटिक प्रोसेस। लोग, सिटीजन्स हैव कम फॉरवर्ड एंड पार्टिसिपेटेड पॉजिटिवली। बार बार हवाबाजी में शोर मचाने के बदले, कुछ का काम वो है, कुछ का काम पार्टिसिपेट करना है सीरियसली, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, और जिसकी वजह से ये क्लटर रुका। देखिए दूसरी, देखिए उसी में, सारे कैंडिडेट्स को ये भरोसा था कि कोई भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिस्क्रिशन यूज नहीं कर सकता। 2,93,000 एप्लीकेशंस फॉर परमिशंस ऑफ डिफरेंट थिंग्स हैव बीन क्लियर्ड बाय दिस। कितना पेपर बचा होगा इससे ऑनलाइन, और कितना सुविधा उन लोगों को सुविधा पोर्टल पे हुई होगी, जिससे कि क्लटर ही खत्म। आपने एप्लीकेशन डाल दी, पहला नंबर आपका है तो आप ही को मिलेगा, दूसरे को नहीं मिल सकता। सो दीज आर दी काइंड्स ऑफ डीप रूट्स विद डेमोक्रेसी हैज टेकन, द सिस्टम्स हैव टेकन। नाउ अनदर थिंग विच आई वॉन्ट टू शो यू, विच इज अगेन ए मैटर ऑफ प्राइड फॉर अस, दिस वी हैव नॉट शोन एवर बिफोर। 620 मिलियन सर्चेज वर देयर ऑन ओनली 7 पोल डेज। People were searching their voter ID card, their various different informations just on the 7 days. If I add up the entire 3 months, it is mind-boggling figure which I have not mentioned here. We'll mention someday. It's so huge. Just back. 12 crores, 7 crores, 9 crores, 11 crores, almost equivalent to the voters which were going to the vote. 620 million searches on our website. On our voter helpline, we were so happy, and how we have prepared for this to kind of take that load,
That's a story we will weep some other day. Now friends, misinformation. जब हमने ये इलेक्शन शुरू किया था तो हमारे दिमाग में बड़ी चिंता थी कि ना जाने किस तरीके के इस बार AI जनरेटेड मटेरियल्स आएंगे. किसी की फोटो किसी के साथ लगा दी, किसी का वॉइस किसी के साथ लगा दी, किसी को फाइट कहीं पर दिखा दी, किसी की रैली, किसी की भीड़, किसी का कुछ मिला दिया. आपको ध्यान में होगा कुछ नहीं हुआ ऐसा. इंडियन elections दिस टाइम are जस्ट वन इलेक्शन where वी हैव इवन been एबल टू काइंड ऑफ मैनेज एंड कंट्रोल the menace ऑफ essentially बाय एंड लार्ज the डीप फेक्स एंड the AI जनरेटेड सिंथेटिक content. दिस इज वन ऑफ the अगेन ग्रेटेस्ट स्टोरीज विच वी want टू टेल यू. आपने नहीं देखा होगा किसी में, क्यों हुआ? 1.5 साल से हम लोगों को ट्रेन कर रहे थे अपने कि अगर इस तरीके का जरा सा भी हो, शुरू में केस करना, शुरू में पकड़ना. DMs and SPs have joined any issue which has come within maximum within half an hour of it coming to the news. मैं बताऊंगा कैसे भी, आप जब पूछेंगे कि कैसे हमने इसको चेक किया. Friends, तो voter is the real winner. I land it here to come to various other parts. What has been less this side this time? It is one slide which summarizes all this to say repolls कम हुए, violence कम हुई, clutter कम हुआ, inducements कम हुए, ER related complaints नहीं हुई, AI generated misleading content कम हुआ. और क्या ज्यादा हुआ? World record of voters, inclusivity हर वर्ग की, technology, seizures, enforcement agencies का work, हमारा outreach program, pro bono partners and disclosures from ECI. This was much much more, whereas this was much much less. So if you put together and then make a holistic picture and try and paint a picture a canvas पे, तो कूड़ा करकट कम और अच्छे कलर्स ज्यादा. तो दोनों में मतलब अच्छा भी होता और साथ में गंदा भी होता, उसके ऊपर डाल देता तो हमारी अच्छाई भी खत्म होती. अच्छाई क्यों खत्म हुई उसकी भी बात करेंगे. हुई ऐसी बात नहीं है, उसकी भी बात करेंगे. नेक्स्ट. सो फ्रेंड्स, आई वॉन्ट टू कम नाउ टू दी काउंटिंग प्रोसेस विच इज टुमारो. अपफ्रंट बिफोर कमिंग टू दिस आई वॉन्ट टू से अ फ्यू थिंग्स एंड विथ फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड विथ फुल फर्मनेस. काउंटिंग का और सारे इलेक्शन प्रोसेस का एक बहुत ही रोबस्ट सिस्टम है. हम नहीं समझते किसी दूसरी जगह में इतना रोबस्ट सिस्टम हो सकता है जहां एक एक पार्ट डिसाइडेड है. कल 6 बजे क्या होना है, 6:15 क्या होना है, 6:30 क्या होना है, एक पार्ट खुलेगा तब दूसरा जाएगा, किस जगह में कैंडिडेट होना है. काउंटिंग का भी सही पूरा प्रोसेस कोडिफाइड है, पूरा प्रोसेस कोडिफाइड है. मैं पढ़ता हूं आपको कैसे कोडिफाइड है. उससे पहले 10.5 लाख बूथ, जस्ट एक पिक्चर देखिए थोड़ी सी, 10.5 लाख बूथ, उस पर एक हॉल में 14 टेबल, टेबल के पीछे में पोलिंग पर्सनल, टेबल के सामने में हर पार्टी हर कैंडिडेट के पोलिंग एजेंट्स. 8,000 से ऊपर कैंडिडेट्स हैं सिर्फ पार्लियामेंट्री. अगर बड़े वाले का भी लगा लें, 3 भी पोलिंग एजेंट्स होंगे तो बाहर पोलिंग एजेंट. 10.5 लाख बूथ पे 3 भी अगर पोलिंग एजेंट्स हम एक काउंटिंग सेंटर में मान लें उसके हिसाब से हर टेबल पे, तो करीब करीब 30 से 35 लाख लोग बाहर हैं. उसी हिसाब से 17C कम से कम 30 से 35-40 लाख उनके हाथ में है जिसको वो मिलाएंगे. और वहां माइक्रो ऑब्जर्वर्स हैं, ऑब्जर्वर्स हैं, कौन नहीं है. कम से कम 70-80 लाख लोगों के बीच में ये काम हो रहा है. कहीं से कहीं तक कोई गलती इस प्रोसेस में हो ही नहीं सकती, सिस्टमिक गलती नहीं हो सकती. इट वर्क्स लाइक ए क्लॉक विद द प्रिसीजन ऑफ ए क्लॉक. जैसे छोटी की कब चलेगी, सेकंड की, तो बड़ी कितनी चलेगी, तो फिर घंटे की कितनी चलेगी. इट वर्क्स विद दैट प्रिसीजन एंटायर इलेक्शन प्रोसेस. सो वी वॉन्ट टू से सिस्टमिक कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती. ह्यूमन प्रॉब्लम किसी से भी हो सकती है, आपके ऑफिस में भी किसी से ह्यूमन प्रॉब्लम हो सकती है, गाड़ी चलाने में भी हो सकती है, उसको हम डील करेंगे. लेकिन फर्मली वी वॉन्ट टू से दैट एंटायर काउंटिंग प्रोसेस इज एब्सोल्यूटली रोबस्ट. जैसे क्या है रोबस्टनेस, दिखाते हैं आपको. जब EVM शुरू हुई तो पहले रेंडमाइज हुई, चुनाव से पहले कैंडिडेट साथ में रहे, उनके एजेंट साथ में रहे, उसका नंबर उनको दे दिया गया कौन से बूथ पे कौन सी जाएगी.
सारा प्रोसेस उन्होंने पोलिंग स्टेशन पे बैठ के देखा किसने किसको डाला, ईवीएम पे स्लिप भी लगाई, स्लिप पे साइन भी किया, ग्रीन स्लिप, रेड स्लिप, दिस स्लिप, दैट स्लिप, बंद भी किया, सब जगह सिग्नेचर भी किया। उसके बाद फॉर्म 17C की कॉपी उसी समय ले ली। 17C मेरे ख्याल से आज के दिन पूरी कंट्री में 17C के बराबर तो दूसरा फॉर्म नहीं है जिसकी चर्चा हो सकती है। सबसे ज्यादा पॉपुलर फॉर्म वही है। UPSC के बच्चों को, सारे एग्जाम वाले बच्चों को तैयारी करनी चाहिए 17C क्या होता है। उसकी कॉपी ले ली, सीलिंग कर दी। स्ट्रॉन्ग रूम की सीलिंग में आप खड़े हुए हो, 24 घंटे वहां फोर्स लगी है जिसमें आप भी बैठे हुए हो, CCTV कैमरा लगा हुआ है, ऑब्जर्वर की बात है, वॉच है, माइक्रो ऑब्जर्वर देख रहे हैं। और कुछ दिनों पहले एक वीडियो चल रहा था जिसमें ट्रेनिंग दी जा रही थी कि कैसे कैसे करना है, वो कहां से आया था? वो इन्हीं में से आया था, ये मैनुअल है हमारे जिसमें से आया था। क्या कहता है वो? यूनिक आईडी ऑफ द CU एंड पिंक पेपर सील को पहले वेरीफाई करो। सब कैंडिडेट्स के एजेंट्स को करनी चाहिए, हम भी कहते हैं करनी चाहिए, हमारा ही इंस्ट्रक्शन है। टोटल प्रेस करके बटन दबा के देखो। ये वीडियोस कुछ लर्नेड ट्रेनर्स की चल रही थी, तो वही है ये जो इसी मैनुअल से उठाई गई हैं। वेरीफाई करो, जरूर करिए, हम चाहते सब करें, बिकॉज जितना वो पार्टिसिपेट करेंगे उतना ही लोकतंत्र में उनका विश्वास और ट्रस्ट बना रहेगा। एंड वी, दैट्स व्हाट इज आर, हमारी धरोहर ही वो है। नेक्स्ट दिखाई, नेक्स्ट, रिजल्ट बटन को कैसे प्रेस करना है, 20 फॉर्म्स को सबके साथ शेयर करना है, काउंटिंग एजेंट्स, बीच में एक हवा चली कि ARO की टेबल पे काउंटिंग एजेंट का बैठना मना कर दिया, ये एक सुना होगा आप लोगों ने, उसको भी काउंटर कराना पड़ा, हवा चला देते, फिर हम लोग वो जो गुब्बारे उड़ते हैं उसको फिर हमें पकड़ के नीचे लाना पड़ता है। अब या तो वो उड़ गया ऊपर, जैसे पहले प्रगति मैदान में फेयर लगता था तो एक गुब्बारा ऊपर उड़ जाता था, उसमें लिखा होता, वो दिख रहा है सबको, अब या तो उसे शूट करें या नीचे लाएं, तो फिर उसे शूट करने में देर लगी, हमारी बात देर करने की सुनते भी कम है, पहले उड़ता जाते थे जिससे नीचे देर से आता है, वो उड़ा, फिर लगा, बताया कि भाई हर ARO की काउंटर टेबल पे, हेड टेबल पे एजेंट अलाउड है। फिर एक माहौल बनाया गया कि देखिए ये मतलब कैसे हो सकता है ऐसा कि लार्ज नंबर में ROs को इन्फ्लुएंस कर दिया गया है, कैसे हो सकता है देश में? वो जो मैंने जिनकी फोटोज दिखाई थी आपको, जो काम कर रहे हैं पिछले 3-3 महीने से गर्मी में, कोई पूरी कंट्री के 800, 900, 700, 600, 500 लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकता है? कर सकता है तो बताइए किसने किया, हम उसको सजा देंगे, हम उसको सजा देंगे, उसे बताना चाहिए कि किसने किया, काउंटिंग से पहले बताना चाहिए किसने किया, ताकि उन सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को या जिसने किया उसको हम सजा दे सकें। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कोई अफवाह फैला दें और एक सबको शक के दायरे में ले आए, ऐसा नहीं हो सकता। काउंटिंग बिल्कुल नेक्स्ट। फिर कल मल्टी पार्टी डेलीगेशन में हमसे कुछ डिमांड की गई थी, हम सबको मान ली। उनका कहना था कि लिखित में कि CCTV मॉनिटर मूवमेंट होना चाहिए कंट्रोल यूनिट्स का, डन, होगा, होता ही है, जाली लगी होती है उसके बीच में से निकलते जाती है, होगा। वेरिफिकेशन ऑफ करंट डेट एंड टाइम डिस्प्ले होना चाहिए, मैंने पहली स्लाइड में दिखाया, वो तो हमारी इंस्ट्रक्शन में लिखा है, होगा, मान लिया। स्टार्ट एंड एंड टाइम दिखाया जाना चाहिए, दिखाया जाएगा, जरूर दिखाया जाएगा, वो दिखाया जाना भी है, हमने मान लिया। मशीन के टैग्स को, ये कल की डिमांड्स हैं, तो स्लिप्स एंड टैग्स को वेरीफाई किया जाना चाहिए, जरूर किया जाना चाहिए। CU आने के बाद उसकी चेकिंग होनी चाहिए, स्टाफ को करनी चाहिए, काउंटिंग स्टाफ को। इंस्ट्रक्शंस टू काउंटिंग स्टाफ टू शो द काउंटिंग एजेंट्स डेट ऑफ फूल, नेम, पार्टी, कैंडिडेट, कितको कितने वोट मिले, जरूर दिखाया जाना चाहिए। काउंटिंग ऑफिशियल्स को रिकॉर्ड करने का मौका दिया जाना चाहिए कि मशीन उससे पहले नेक्स्ट रूम में जाए, जरूर किया जाना चाहिए। एवरी राउंड का रिजल्ट वहां डिस्प्ले करना चाहिए हर ARO को हॉल में। 70 साल से एक प्रोसेस चला आ रहा है, रोबस्ट प्रोसेस, इन अंडर द आईज ऑफ लैक्स एंड लैक्स ऑफ पर्संस ड्रॉन फ्रॉम डिफरेंट प्लेसेस। ऐसी कोई भी, हमने सबको निर्देश दिए हैं कि सारे ARO सबको VC करके हमने निर्देश दिए हैं। बहुत इस पर, जैसे मैंने पहली बार भी बताया था,
एंड निदेश का मतलब, हमारे निदेश का मतलब कोई मजाक नहीं है। आपने रिजल्ट देखा, वायलेंस नहीं हुई, सीजर्स हुए, रिपोल्स नहीं हुए। मैंने पहली बार 16 मार्च को ये बात बताई थी अपफ्रंट कि हम ऐसा करने का प्रयास कर रहे हैं, हमने सबको इंस्ट्रक्शंस दिए, एंड टुडे आई एम टेलिंग ऐसा हुआ। इसलिए आज फिर बता रहा हूं, सबको सख्त हिदायत दी गई है कि सारा काम जो इन देयर आर 3 मैनुअल्स, हैंडबुक फॉर कैंडिडेट भी है, हैंडबुक फॉर काउंटिंग एजेंट भी है। भाई आप देख लेना वहां पे क्या क्या देखना है, वीडियो तो देख ही लेना जो भी चल रहा है, लेकिन ये पढ़ भी लेना, इससे बनते हैं वीडियो। ये भी देख लेना, हैंडबुक फॉर रिटर्निंग ऑफिसर से ये भी देख लेना, नेट पर है सारी, आप लोग भी देख लेना। हमारी ईवीएम में कहां से क्या आएगी, कब आएगी, कैसे सील लगेगी, ये भी देख लेना। इट इज ऑल इन पब्लिक डोमेन, और इसके बारे में सभी पॉलिटिकल पार्टीज को सीओज आरओज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी बुला बुला के बता चुके हैं, ट्रेन कर चुके हैं। अच्छा, एक और अजीब बात है, जो कैंडिडेट जो चुनाव लड़ रहे हैं, जो काउंटर पे बैठे हुए हैं, जो 17 सी ले रहे हैं, जो कंटेस्ट कर रहे हैं, वहां से कोई शिकायत नहीं है, फिर पता नहीं कहां से है। मतलब कुछ आ रहा है लेकिन मैं भूल नहीं रहा हूं, क्यों कर रहे हैं। सो सब पारदर्शिता से काम होगा, और हमने ये भी कहा है उनको, अगर फिर भी कोई गलत तरीके से, किसी भी गलत मंशा से उपद्रव करना चाहता है तो उसको बहुत सख्ती से निपटें, ये उनका काम है। सबको फैसिलिटेट करें, मैक्सिमम फैसिलिटेशन, दैट ऑल काउंटिंग एजेंट्स, ऑल कैंडिडेट्स मस्ट एंटर द हॉल, मस्ट बी एबल टू सी एवरीथिंग इन फ्रंट ऑफ देयर आईज, वीडियोग्राफी मस्ट कंटिन्यू, एंड वी आर ऑलवेज रेडी। द सिस्टम ऑफ इंडियन इलेक्शंस इज सच दैट इट अकाउंट्स फॉर ए थॉरो पोस्ट इलेक्शन स्क्रूटनी। हम बहुत डिटेल में फॉर्म्स पब्लिश करते हैं, इंडेक्स कार्ड होता है, ईपी होती है, कहीं भी हमारी गलती हो उसको बताइए, चैलेंज करिए, अफवाह नहीं, अफवाह नहीं। सो फ्रेंड्स, विद दिस आई वुड लाइक टू स्टॉप हियर विद ए फुल थैंक्स टू ऑल द वोटर्स एंड दिस एंटायर प्रोसेस विच वी हैव गॉन थ्रू एंड द अचीवमेंट्स विच वी हैव मेड, एंड ऑल्सो वेरी वेरी सिंसियर थैंक्स टू the media present here and also in the field। मैं जानता हूं personally इतनी धूप में उन्हें भी कितना कितना कवर करने में कष्ट हुआ है। सो हम सबको साधुवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं, और लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत कराने में जिसने भी पार्टिसिपेट किया उन सबको हम साधुवाद देते हैं। पहला प्रश्न लेता हूं मैं आपका, सूरत में निर्विरोध चुनाव का, एक जगह में और इसी की प्रक्रिया चली इंदौर में, उसके बाद देखिए जो लेजिस्लेटिव स्कीम है वो एब्सोल्युटली क्लियर है। पहला तो अपफ्रंट, अगर आप एक फंडामेंटल कॉन्सेप्चुअल आंसर चाहेंगे, जैसे आपने माननीय न्यायालय का आदेश पढ़ा, तो हमारी कोशिश और सोच यही है कि हर जगह में कंटेस्ट होना चाहिए, नंबर वन, एब्सोल्यूट नो डाउट अबाउट, कंटेस्ट होके जो जीतने में प्रतिष्ठा है वो ऐसे नहीं है। लेकिन नॉमिनेशन होने के बाद विड्रॉल के डेट में अगर कैंडिडेट्स बाकी विड्रॉ करने का डिसीजन लेते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, लेट अस सी दैट। उनके ऊपर में कोई दबाव है, उनको पकड़ के बंद किया गया है, उनसे जबरदस्ती कराया गया है, तो हमारा रूल आता है। अगर वो स्वेच्छा से कर रहे हैं, इफ इट वॉज ए गेमिंग लाइक दैट, हाउ वुड आई नो दिस। देयरफॉर अगर आप ये सोचें कि जहां एक ही कैंडिडेट रह जाएंगे उसके अतिरिक्त इलेक्शन नहीं होगा, ऐसा कानून बना दिया जाए, तो मुझे नहीं लगता कि विधि सम्मत होगा। लेकिन हर आरओ को और हर जगह में ये ध्यान रखना मस्ट है कि किसी को भी फोर्सफुली हटाया ना जाए, दैट्स वॉट कैन बी डन। आपने बंगाल के बारे में और जगह में प्लान्स फॉर पोस्ट पोल वायलेंस पूछा, हम बहुत आशावान हैं, वी आर वेरी कॉन्फिडेंट,
by seeing what has happened in 7 phases in West Bengal. हर जगह में पूरी कंट्री में लोग अब हिंसा के नाम से त्रस्त हैं और हम ये अपील भी करते हैं सबसे कि जिस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टफ इलाकों में लोगों ने बैलेट से बुलेट के ऊपर जीत का आगाज किया है वो चालू रहना चाहिए. तो हम नहीं समझते पोस्टपोल वायलेंस होगी, लेकिन अगर होती है तो हमने कुछ स्टेट्स में पहली बार एमसीसी के बाद भी सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस रहेंगे ऐसा निर्णय लिया है, जिसमें आंध्रा भी शामिल है, बंगाल भी शामिल है, यूपी भी शामिल है, मणिपुर भी है. जहां जहां हमें संभावना है तो बंगाल में भी पर्याप्त मात्रा में पोस्ट पोल पैरामिलिट्री फोर्सेस रहेंगी. हालांकि वो राज्य सरकार के अधीन रहेंगी क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर उनका काम है, और हमें कोई शक नहीं है कि राज्य सरकार और ये इन पैरामिलिट्री फोर्सेस की मदद से पोस्ट पोल वायलेंस को रोकने में हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं, वो तैयार रहेंगे और कोशिश करके उसको रोकेंगे भी. J&K में आपने पूछा, मैं दो बार बता चुका हूँ, J&K की जो स्टोरी है वो एक बहुत ही आशा देने वाली स्टोरी है. LW एरियाज की, मणिपुर की, इन सब जगहों की जो एक ये दिखाती है कि लोग कितना ज़्यादा डेमोक्रेटिक प्रोसेस में पार्टिसिपेट करके आगे आना चाहते हैं. आई विश दीज लॉन्ग लॉन्ग क्यूज, वो मैंने एक फोटो दिखाया था बच्ची का, वो जो आंखों में चमक थी वोट डालने के समय में, वो बरकरार रहे, लोग आपस में ना लड़ें और जो उन्होंने इच्छा दिखाई है उसको हम बहुत जल्दी पूरा करें कि वो अपनी गवर्नेंस अपने हाथों में लेके अपने से चुन के कर सकें. वी विल वेरी सून स्टार्ट दैट प्रोसेस ऑफ असेंबली इलेक्शंस इन J&K. वी आर वेरी एंथ्यूज्ड. इट इज़ वन ऑफ आर मोस्ट मोस्ट सेटिस्फाइंग मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस, फॉर द एंटायर नेशन एंड स्पेशली फॉर अस इन द कमीशन, दैट वी कुड काइंड ऑफ एंश्योर दिस एंड वी विल स्टार्ट दैट प्रोसेस वेरी सून. आपने पूछा पोस्टल बैलेट के बारे में कि हमने उसका जवाब नहीं दिया. देखिए, पोस्टल बैलेट की जो स्कीम है उसका रूल है 54A विच वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन 1964 इन द एक्ट. उस समय में बहुत सारे पोस्टल बैलेट्स नहीं थे, उस समय में सीनियर सिटीजन्स नहीं थे, PWDs नहीं थे, ETPBS भी उस तरीके का नहीं था. तो धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है और फॉर एन इंक्लूसिव इलेक्शन इट इज़ नेसेसरी दैट वी एक्सटेंड दिस फैसिलिटी. जैसे पिछली बार आप ही ने कहा था कि आप लोगों को ये फैसिलिटी नहीं है, हमने जाके एनेबल की, सबको मिलनी चाहिए, एसेंशियल सर्विसेज वालों को मिलनी चाहिए. लोग कहते हैं हमसे हमें वोट देने का अधिकार क्यों नहीं, नर्सेज, डॉक्टर्स, बहुत जगह से बात आती है. हम वी आर ट्राइंग, हमने तो रिमोट वोटिंग में जो लोग घर से बाहर चले गए उन तक के लिए प्रयास करने की कोशिश की थी, जो अभी समय नहीं आया. तो ये जो एक्ट कहता है, जो रूल कहता है, वो क्लियर क्लियर कहता है कि पोस्टल बैलेट काउंटिंग विल स्टार्ट फर्स्ट, सो ऑन ऑल सेंटर्स इन द कंट्री इट विल स्टार्ट फर्स्ट, नो डाउट अबाउट इट. आफ्टर ओनली हाफ एन आवर वुड स्टार्ट द ईवीएम काउंटिंग. सो देर आर 3 काउंटिंग्स विच आर हैपनिंग साइमल्टेनियसली एंड इट इज हैपनिंग. It happened in 2019, it happened in all the 2022 elections of the states held thereafter. It happened yesterday also in case of Arunachal and Sikkim. हम मिड कोर्स नहीं बदल सकते कुछ भी. और क्यों नहीं बदल सकते? बिकॉज इट इज कंप्लायंट विद द रूल. क्या कहता है कि तीनों स्टार्ट होंगी और उसके बाद निर्विरोध तरीके से लास्ट तक कंटिन्यू करेंगी. पोस्टल पोस्टल की तरह चलेगा, ईवीएम ईवीएम की तरह के चलेगी, जैसी ईवीएम खत्म होगा वैसी 5 VVPAT की पर्ची का गिनना शुरू हो जाएगा. और आप लोगों की जनरल जानकारी के लिए ऑलमोस्ट मेजॉरिटी ऑफ दी बूथ्स में पोस्टल बैलेट की संख्या कम है तो वो वैसे ही ऑटोमेटिक पहले खत्म हो जाएगा. इट विल कंटिन्यू लाइक दिस, दिस इज व्हाट आई वांटेड टू से. दो प्रश्न पूछे आप लोगों ने कि हम आरोपों को नहीं रोक पाए. किसने पूछा था आरोपों को नहीं रोक पाए? आपने पूछा था. और एक और प्रश्न पूछा था कि जो अटैक्स और चैलेंजेस हमारे ऊपर हुए उनको भी हम कुछ नहीं कर पाए. मैं सोचता हूं कि इस बात का जवाब देना तो चाहिए.
तो स्लाइड दिखाता हूं आपको, क्यों नहीं रोक पाए। मैंने 4M की बात की थी आपसे, एक छुपा हुआ 5वां M भी था जो मुझे पता नहीं था। मिस्चीवियस नैरेटिव्स का एक 5वां M था जिसको हम वी फेल्ड टू अंडरस्टैंड। हम अपनी गलती मानते हैं, हमने फेक न्यूज, फेक नैरेटिव्स, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में चलेंगे, उनको लड़ाएंगे, किसी की पिक्चर किसी से लगाएंगे, ये सोचा था, उसको रोक दिया। हिंसा रोक दी, मनी रोक दी, मिस इन्फॉर्मेशन वहां रोक दी, MCC भी बाय एंड लार्ज रोक दी, ये नहीं रोक, इसको पता ही नहीं था। तो आज पिक्चर दिखाता हूं आपको कि इसमें क्या था। एक पैटर्न था, सब बह गए उसमें और हम समझ ही नहीं पाए क्या हुआ। इलेक्शन कराएं, ये जो जितने लोग जीप ले लेके और EVMs ले लेके जा रहे थे धूप में, उनको देखें या इससे लड़ें। क्या था पैटर्न? पहले एक केस आता है इलेक्शन शुरू होने से पहले कि वोटर लिस्ट खराब है। पैटर्न देखिए, कंट्री को देखना चाहिए ये पैटर्न। मैंने कहा था एक बार पहले भी 16 मार्च में कि झूठ का एक बाजार है, उसमें बड़े गुब्बारे हैं जो फटते हैं, मैंने बताया था एक बार, लेकिन ये नहीं पता था कि वो हमारे ही सिर पे फट जाएंगे। ये नहीं पता था मुझे कैसे फटे, मैं बताता हूं। पहले वोटर लिस्ट आया, गलत है गलत है गलत है, केस चला बहुत लंबा, 15 दिन तक हमने इतना मोटा एक एफिडेविट बनाया, जवाब दिया, बाद में हुआ कि नहीं सब ठीक है। बताइए ना हमें, जब अभी चुनाव नहीं हो रहा जैसे कल से खत्म हो जाएगा, कि कहाँ की खराब है, कोई जगह की बताइए हमें, आके बताइए कि वहाँ की खराब है। 2-4% हो सकती है, 2-4-5 लोग गाँव में हो सकते हैं, मैं दावा नहीं करता, पर 95-98% कहीं बताइए जहाँ गलती है। नहीं, उससे चुनाव से तुरंत पहले आया कि कुछ लग जाए चिंगारी तो शायद कुछ खेलने का मौका मिले। चलिए, चुनाव शुरू हो गए तो EVM शुरू हो गया, फिर केस आ गया। ये कौन सा केस था? लेट अस सी दिस, आई एम वेरी सीरियस अबाउट इट, एंड ये क्या कर सकता था ये भी बताता हूं आपको, कैसे देश में एनार्की फैला सकता था। ये जो पॉलिटिकल कंटेस्टेशन इतना हैवी है, वर्कर चार्ज्ड है, पॉलिटिकल एजेंट्स जो वर्कर जा रहा है फील्ड में, कैंडिडेट्स सब में एक प्रतिस्पर्धा है, एक भावना है, और उनको अगर ये पता लगे कि आपके साथ गड़बड़ हो सकती है तो वो देखिए क्या भावनाएं फैल सकती हैं, क्या आग लग सकती है। सो 2023 का एक केस था जो उस समय पड़ा हुआ था, और हमारा रिप्लाई पड़ा हुआ था उसका उसी समय का, चुप। कब आया वो? पहली फेज से 4 दिन पहले। और 2019 में भी ऐसे ही आया था, एग्जैक्टली 2019 में फेज वन के 4 दिन पहले आया था, एक बहुत बड़ा प्रदर्शन उस समय भी हुआ था। तो भाई 19 से 24 के बीच में कभी और ले आते ना, उसको ठीक कर लेते हम लोग। देर इज ए पैटर्न, देर इज ए डिजाइन, आई एम नॉट सेइंग टूल किट, बट देर इज ए पैटर्न, देर इज ए डिजाइन, लेट अस अंडरस्टैंड दिस। दूसरा एक अनादर केस था जो 2019 में पड़ा हुआ था वोटर टर्नआउट पे, वो भी 2019 से पड़ा हुआ है, उसमें भी हमने जवाब 2022 में जुलाई में दे दिया था, अप्रैल में, इतना मोटा जवाब है, हर चीज का जवाब है उसमें, वो भी चुप था। आज मैं बोल रहा हूं इस बात को, आपने पूछा इसलिए बोलना नहीं चाहता था, वो भी चुप था। क्या उसमें आरोप लगा? कि हमने वोटर टर्नआउट का डाटा नहीं दिया और 1 करोड़ से बढ़ा दिया, यही तो आरोप था। समझ ही नहीं पाए हम, देखिए आपको दिखाता हूं कैसे, ना हमने वोटर टर्नआउट देने में देर की और ना वोटर टर्नआउट का डाटा 1 नंबर से भी बढ़ सकता है। आई विल शो यू राइट नाउ। ये वोटर टर्नआउट ऐप आप सब लोग देखते होंगे, देखते हैं हर दिन का, जैसे आपको पता लगता है ऐसे हमें पता लगता है, बिकॉज ये 10 लाख बूथ से इसकी एक पैटर्न है, ये नीचे बूथ से धीरे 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 ऊपर उठता है, उठते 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 अगले दिन शाम तक जाके जितने 17C का टोटल है वो हो जाता है। कोई जो वो मैं पार्टीज दिखा रहा था, कोई जीने कोई मिट्टी से निकल के आ रहा है, कोई कहीं से निकल के आ रहा है, एवरी मोमेंट। देखिए एक जो रेड साइड में दिखाया है, मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ आपको, ये फेज वन का एग्जाम्पल है, 78 पॉइंट, सब किसी भी स्टेट का चेक कर लीजिए, अभी भी नेट पर है, अभी भी हमारी वेबसाइट पर है, 78.26 वाज सपोज असम,
तो अब इधर आइए लास्ट बट वन में, उसको पीसी में देख लीजिए, पीसी वाइज में भी वही है, पीसी के नीचे असेंबली वाइज वही है, असेंबली वाइज पीसी वाइज स्टेट वाइज डाटा वॉज ऑलवेज अवेलेबल एट एवरी मोमेंट। पहली फेज में सिर्फ क्या नहीं था, और ये चल रहा है पिछले 20-30 इलेक्शन से, ऐसे ही चल रहा है 2019 के बाद से, क्या नहीं था, जो पीसी और एसी का स्टेट वाइज टोटल है वो टॉप पे नहीं था, बस उतना सा नहीं था। अरे इलेक्टर्स का नंबर है, परसेंटेजेस हैं, तो टोटल नंबर निकाल लो भाई, अगर नहीं है तो गलती कैसे हो जाएगी। तो माहौल क्या बना, 1 करोड़ वोटर बना थे। तो कभी कभी वोटर लिस्ट खराब है, कभी ईवीएम खराब है, कभी ये खराब है, कभी काउंटिंग में एआरओ की टेबल पे आदमी नहीं है, 150 डीएम से बात कर ली, व्हाट इज दिस हैपनिंग इन द कंट्री। ये फेक नैरेटिव है जो चल रहा है, हम इसको समझने में पूरी तरीके से फेल किए, ये हम एडमिट करते हैं। आप समझ गए, आप समझ गए, तो जो आपने हमसे लर्निंग पूछी, तो हमारी इसकी बार की 3 लर्निंग है, ये भी हम अपफ्रंट एडमिट करते हैं। चुनाव हमें कम से कम 1 महीने पहले खत्म कर देना चाहिए, इतनी गर्मी में नहीं जाना चाहिए। दिस इज वन लर्निंग फॉर अस विच वी वॉन्ट टू कीप फॉर अस। बहुत बड़ा चुनाव है, बहुत फोर्सेस लगती हैं, बहुत मूवमेंट है, हम इससे समय को कम नहीं कर सकते, लेकिन पहले कर सकते हैं, इतनी गर्मी में नहीं करना चाहिए। दिस इज फर्स्ट लर्निंग फॉर अस। सेकेंड, इस फेक नैरेटिव को लड़ने के लिए और एक और इसके लिए हमें तैयारी करनी चाहिए। और एक चीज़ और है, वो भी मैं आपको अपफ्रंट बताता हूँ। आज हमने एक्सपेक्ट किया था कि ये देश की सीमाओं के बाहर से ही अटैक होंगे, हमने सोचा था, उसके इंजाम हमने कर लिए थे, नहीं हुआ। मैं टेक्निकली बता नहीं सकता क्या इंजाम किए थे, बट हमने इंजाम कर लिए थे, लेकिन अपने में ही हो गया। फिर आप कहेंगे कि फिर मैंने इस पर भी कुछ लिखा था, कहे तो मैं सुनाता हूं। आजकल इल्जामातों का दौर बुलंद है, तलखियों का बाजार गर्म है। आजकल इल्जामातों का दौर बुलंद है, तलखियों का बाजार गर्म है, पंच को पहले ही घेर लो, यानी पेशबंदी। जो एम्पायर है उसको पकड़ लो पहले से, पेशबंदी कर लो जिससे वो बोली ना पाए। पंच को पहले ही घेर लो, यानी पेशबंदी। मंजूर है इल्जाम लगाओ हम पर, शर्त इतनी कि साथ में सबूत भी हो। कैसे हमने 17C बदल दिया, कहाँ डाटा बदल दिया, कौन सी मशीन में बदल दिया, कौन सा रोल खराब हो गया, कहीं तो एक जगह का नाम बताओ ना भाई। तो बात करेंगे फिर आगे। मंजूर है इल्जाम तो लगाओ, मगर शर्त इतनी कि साथ सबूत भी हो। गोया कोई तो बात है, गोया कोई तो बात है, हर बार मुद्दा ही वही, कचहरी वही, गवाह कोई नहीं। गम का इलाज, शक का इलाज तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं। पीसी का पूरा डाटा परसेंटेज में दिख रहा था, एसी का पूरा डाटा परसेंटेज में दिख रहा था। उनको टोटल देखिए, 2 चीजें वहां पर, उनको टोटल करके स्टेट का नहीं दिख रहा था, सेकंड फेज से वो भी दिखना शुरू हो। इट वॉज फेज वाइज, इट वॉज नेवर थॉट बी दी ग्रैन। देखिए पूरा चुनाव जो है वो असेंबली और पार्लियामेंट की एक व्यवस्था है, उस पर चलता है, उसका डाटा जो है वो सैक्रोसेंट है, बाकी सब डिस्क्लोजर्स हैं, वो स्टेट्यूटरी है। तो किसी भी कैंडिडेट के पास में हर समय में वो उपलब्ध था, हर समय में असेंबली वाइज, हर समय में पीसी वाइज उपलब्ध। आपको सबको मुझे रिसर्च के लिए ओवरऑल परसेंटेज रिपोर्ट करने के लिए नहीं दिख रही थी, बट इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो गायब। पोस्टल बैलेट आपने पूछा कि उसमें क्या क्यों नहीं कर सकते उसको, मैंने आपको रूल पोजीशन पढ़ के बताई, ये भी बताया कि मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में वो पहले खत्म हो जाएंगे, ये भी बताया। तीसरे ये भी बताया कि मिड कोर्स हम चेंज नहीं कर सकते, और चेंज करने का कोई लॉजिक होना चाहिए, शक कोई आधार नहीं हो सकता। जैसे आपने एक वर्ड यूज किया, आयोग पता नहीं क्या करता है, आयोग कुछ नहीं करता, आयोग सच्चाई को सामने लाने के अलावा कुछ नहीं करता। आपके घर जाता है, आपका वोट बनाता है, आपकी मुरब्बत करता है कि आइए वोट डालने आइए, आपकी व्यवस्था करता है पोलिंग स्टेशन पे कि डालिए, उसके बाद मशीन को बंद करके छुपा के आपके सामने में रखता है, लेकिन ऐसा नहीं करता
कि कोई इधर से उधर कर दे। ये सब इलेक्शंस का व्यवस्था एक बहुत तरीके से है और उस प्रोसेस को हम मिड में चेंज नहीं कर सकते। जो सीजर्स की वृद्धि हुई, आपने इधर से पूछा किसी ने, देखिए ये दो तरीके के सीजर्स हैं। एक इतनी मैसिव, मैंने आपको पिक्चर्स में दिखाया था कि कितनी एफएसटीज कितनी एसएसटीज लगी हुई थी, ये एक उनका जो एक्स्ट्रा विजिल है उसमें जो भी गलत हो रहा है वो पकड़ में आ जाता है कि ये वो वाली चीजें हैं। एक वो है, दूसरी चीजें जो डायरेक्टली इलेक्शन से रिलेटेड हैं, दो किस्म की चीजें। सो व्हाट एवर रॉन्ग इज हैपनिंग इन द सोसाइटी इन टर्म ऑफ ड्रग्स, इन टर्म्स ऑफ बुलियन, इन टर्म्स ऑफ लीकर, दैट ऑल गेट्स अटेंशन एंड बिकॉज ऑफ आर एक्टिवनेस इट गेट्स कॉट। सो निश्चित रूप से अवेयरनेस की जरूरत है और उस अवेयरनेस का ही असर है कि टू प्रॉन्ग स्ट्रेटेजी, एक तो स्ट्रिक्टनेस और दूसरे अवेयरनेस। इसीलिए आपको इस बार इस तरीके की पिक्चर्स और इस तरीके के न्यूज़ देखने को नहीं मिली कि यहाँ ये बट रहा था, जैसे मैंने बताया, दैट इज़ द सेकंड पॉइंट। फ्राइडे की जो बात आपने कही और मंडे की, ये बिल्कुल सही है। जैसे मैंने कहा कि ये भी एक लर्निंग का पार्ट है कि इलेक्शंस गर्मी से थोड़ा पहले होने चाहिए और फ्राइडे और मंडे को भी नहीं होने चाहिए क्योंकि बहुत लंबा ब्रेक मिलता है। हमने सारे जितने पुराने 10-12 असेंबली इलेक्शंस हुए सब में ऐसा ही किया था। ये इतनी बड़ी एक्सरसाइज है, कभी त्यौहार है, कभी छुट्टी है, कभी CBSE है, कभी फोर्स का मूवमेंट है, हम नहीं कर पाए, लेकिन थ्योरेटिकली बात सही है कि हमें ये करना चाहिए। टोटल वोट हमने 7th फेज की परसेंटेज नहीं दी। कब हुआ 7th फेज? 1st को हुआ, आज 3rd है, रीपोल हो रहा है। आप भी ऐसे प्रश्न पूछते हैं जिसका जवाब देना मुश्किल है। रीपोल हो रहा है आज, पहले दिन रात को 12 बजे 1 बजे 3 बजे तक किसी एक पोलिंग स्टेशन पे, किसी एक काउंटिंग सेंटर पे जाके देखिए, आप लोग गए होंगे, 3 बजे 4 बजे 5 बजे सुबह तक लोग आते हैं। आने के बाद सबसे पहला काम होता है कि किसी तरह से वोटिंग मशीन को अंदर जमा कर दो, ऐसा ना हो ये गायब हो जाए, कुछ प्रॉब्लम हो जाए। कैंडिडेट के सामने सबसे पहले उसको स्ट्रांग रूम में जमा करते हैं। 6 बजे जो चढ़ा दिया वोटर टर्नआउट ऐप पे, उसके बाद 3 बजे 2 बजे 1 बजे जितने बजे भी लौटे, उसके बाद अगले दिन सुबह उठ के बिना सोए 1 बजे वो फिर से आके वापस बैठ जाते हैं स्क्रूटनी करने। उसके बाद डाटा भरना शुरू करते हैं। उस दिन पता लगता है कि सेकंड डे है वो, 3rd तब पता लगता है कि रीपोल तो नहीं होना। कल पता लगा रात को कि वेस्ट बंगाल में 2 रीपोल होने, आज हो रहे हैं, कहां से डाटा देते? 4th डे दे देंगे आपको, सारी फेज में 4th डे दिया है। खाली नैरेटिव्स को प्लीज समझने की तो कोशिश करिए, ये अफवाहें हैं। पहली फेज का जरूर वोटर टर्नआउट ऐप का डाटा, जबकि मिनट मिनट असेंबली और पार्लियामेंट वाइज अवेलेबल था। कुछ न्यूज़पेपर्स ने सेकंड डे रिपोर्ट किया है 64%। सो थैंक यू वेरी मच। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।